हेलो दोस्तों, मेरे पास आया है हूटर रिपेयर होने, जिसमें कि स्पीकर बिल्कुल सही है। इसमें जो प्रॉब्लम है, ये बोर्ड में पानी चला गया था, इससे दिक्कत हो गया दोस्तों। इसमें लगा है TPA3110D2 IC, जो कि ऑडियो IC ये ख़राब हो चुका है। हमने लगाया है, ये देखिए पैम 8403। इससे हमने स्पीकर पे जोड़ दिया है और हमने इसको दिया है 12 वोल्ट। ये स्पीकर का तार जोड़ दिए हैं और ये दो हमने ग्राउंड, एक हो गया ग्राउंड, एक हो गया ऑडियो का तार। ये हमने डाटा शीट निकाल के ऑडियो पे जोड़ दिया है। और ये है लाल काला तार, जो कि हमने दिया है 78.5 को प्लस माइनस पे, और 12 वोल्ट इसको हमने दिया 78.5 को, और 5 वोल्ट ले लिए हैं पैम 8403 के लिए। अभी आपको हम साउंड चेक करा रहे हैं इसका। ये देखिए, हम अपनी लिथियम बैटरी में चेक करने जा रहे हैं। अभी आपको हम साउंड चेक करा रहे हैं। बहुत ही ज़बरदस्त बज रहा है दोस्तों।